गुड मॉर्निंग क्लास। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। हाउ आर यू ऑल? फाइन फाइन सर। ओके। एनी प्रॉब्लम टिल नाउ? वी हैव स्टडीड इन विच? नो सर। वेरी गुड। टुडे टुडे यू विल गेट द लिंक ऑफ योर क्लासरूम वेयर पीपीटी एंड नोट्स ऑफ फर्स्ट चैप्टर विल बी अपलोडेड। Fine. Okay, I will drop the link. I will drop the link of classroom in WhatsApp, and there you will find yes, sir. Class, notes and PPT. Class के बाद भेजी दीजिएगा सर. तुरंत assure नहीं करेंगे क्योंकि continuous दूसरा class भी है. But you will get today. हाँ सर, मगर आज भेजी दी. PPT भी sir. थोड़ा study करेंगे ना. PPT भी sir. That's why I have announced. Yes, PPT भी. In last session, we were in the challenges and problems of Indian retail industry. In this slide, anyone have any question or should continue further? Continue further, sir. Okay. Today we will discuss about types of retailers. Okay, there are different types of retailers. When we talk about the retail business, retail management, retail marketing, retail selling, there are different forms on which different types of retail outlet occupied their businesses. First one is the departmental store, convenience store, full line discount store, conventional supermarket, specialty stores, food based super store, off price retailer, combination store, variety store, super centers, flea market, hypermarket, factory outlet, limited line stores, membership club, direct marketing, electronic internet and e-marketing, वेंडर मशीन्स, कैटलॉग मार्केटिंग, फ्रेंचाइजिंग, मल्टी चैनल मार्केटिंग। आप लोगों को याद होगा, इन आवर इंट्रोडक्शन सेशन, इन बिगिनिंग सेशन, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट देयर इज अ मिथ दैट पीपल परसीव मार्केटिंग और स्पेशली विद द रिटेल मार्केटिंग एज अ डोर टू डोर सेलिंग और डायरेक्ट सेलिंग टू द कस्टमर। सी, इन द टाइप्स ऑफ द रिटेलर वी कैन सी द डायरेक्ट मार्केटिंग ऑल्सो इज वन ऑफ द feature, one of the types, rather entire retailing is direct marketing. ठीक है, कई सारे forms है, कई सारे types है इसके, उसमें एक direct marketing भी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ direct marketing ही retailing है। Okay, continuing ahead, first one is the departmental store. See, departmental store are the large retailers that carry wide breadth and depth of the products. They offer more customer services than their general merchandise competitors. किसी भी departmental stores का जो base purpose होता है to provide more and more customer services. उनके यहाँ different segments establish किए जा सकते हैं। जैसा departmental store are named because they are organized by departments. They have multiple departments: junior wing, men's wear, female wear, consumer durables, appliances, है ना, fast moving consumer goods. तो ये क्या है, एक outlet के अंदर multiple department बनाए गए हैं और हर एक department individually अपना अपना task perform करते हैं। सबका अपना अपना अलग allotted कैपेसिटी ऑफ स्टोर होता है, टीम होती है, एंड उसके अकॉर्डिंगली दे यूज टू परफॉर्म। इच डिपार्टमेंट इज एक्ट एज ए मिनी स्टोर। एक बड़ा डिपार्टमेंट, उस डिपार्टमेंट के अंदर कई सारे सब डिपार्टमेंट्स, जितने भी ये सेक्शंस हैं उसके, दे ऑल आर देयर डिपार्टमेंट्स। मीन्स इच डिपार्टमेंट इज एलोकेटेड टू अ सेल्स स्पेस, मैनेजर, सेल्स पर्सनल
एंड दैट दे पे एंड अटेंशन टू द डिपार्टमेंट, अपने डिपार्टमेंट को फोकस करने के लिए, अपने डिपार्टमेंट को प्रमोट करने के लिए, अपने डिपार्टमेंट को बढ़ाने के लिए दे यूज टू प्रमोट दिस. Integrated marketing communication program for each department is different and particular. अब जैसा कि आप लोग पहले से जानते हैं कि marketing में different different departments के लिए जो हम strategy बनाते हैं, you must have studied marketing mix. Marketing mix में हम क्या बनाते करते हैं, different different variables के हिसाब से हम product क्या होगा, कैसे pricing रखेंगे, इन सारे aspects की discussion करते हैं. And integrated marketing communications बोलते हैं कि जहां पे पूरा का पूरा डिफरेंट फंक्शनल डिपार्टमेंट से भी कोलैबोरेट करके हम किस तरह से अपने स्कीम्स को लॉन्च करें कि एज ए होल हमारा इमेज बहुत बेहतरीन सामने निकल के आए. सो डिपार्टमेंट्स स्टोर यूटिलाइज वेरियस सोर्सेस फॉर मार्केटिंग कम्युनिकेशन. वो कम्युनिकेटर उनके अंदर जो है अनाउंसमेंट के थ्रू भी होता है, उनके सेल्स रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट भी वो कराते हैं. तो देर आर डिफरेंट डिफरेंट मोड्स बाय विच दे गेट कम्युनिकेशन. ड्यू टू ओवर स्टोरिंग मोस्ट ऑफ द बजट आर स्पेंडिंग ऑन एडवर्टाइजिंग कूपनिंग और डिस्काउंट. बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत ज्यादा अगर स्टोर हम बना लिए हैं फिर हमारा खर्चा कहीं ना कहीं एडवर्टाइजिंग के ऊपर, कूपन को डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स के ऊपर हमको फोकस ज्यादा करना पड़ता है. Unfortunately, the use of coupon diminishes profit and creates a situation where consumer does not buy unless they receive some type of discount. आज बहुत सारे consumers जो होते हैं, customers जो होते हैं, basically they wait the right time to make a purchasing decision. जैसे हमें कोई consumer durables इस तरह के related कोई नया appliances लेना है, हम किस समय का वेट करते हैं, किसी को आइडिया है? यस सर, फेस्टिवल सेल का, फेस्टिवल का, ऑफर का. इंडिया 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 इज अ कंट्री वेयर एवरी डे देयर इज एनी वन फेस्टिवल आर देयर. सो व्हिच टाइप ऑफ फेस्टिवल, बी स्पेसिफिक. यू आर मार्केटिंग स्टूडेंट्स. आई वांट टू बाय अ I want to buy seasonal let me clear it one example. I want to buy an iPhone. Which time is suitable for me? Diwali. Diwali. I want to buy a car. Dasara ho gaya. Winter season. ठीक है. This is what a specific means. We know the time where discounts will be bumper. अभी जो अगले महीने से हमारा दौर शुरू होने वाला है, especially consumer durables, home appliances, electronic goods, automobiles goods, इन सारे products में एक अचानक से bumper discounts के नाम पे बहुत तेजी से schemes हमारे सामने आने वाले हैं. दुर्गा पूजा के पहले से लेके वो छठ पूजा तक परसिस्ट करते हैं. तो दिस इज अ सेगमेंट जहां पर इस तरह के यूनिट्स को अगर आपको बाय करना है, अभी आप देखेंगे अचानक से आईफोन के प्राइस एक महीने के अंदर बहुत तेजी से ड्रॉप होने वाले हैं, क्योंकि जो 4G 5G बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं दे आर गोइंग टू बी ड्रॉप. माइट बी वी आर एक्सपेक्टिंग दिस ईयर टिल 8G. हो सकता है कि हमारे सामने मोबाइल रिवॉल्यूशन में 8G नेटवर्क तक हम लोग पहुंच जाएं, हैंडसेट हमारे सामने डिलीवर कर दिए जाएं. और इस बार तो और अवेटेड है क्योंकि वी हैव टू बी सेल विथ ओनली इंडियन मैन्युफैक्चर्ड. चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग तो हमारे यहाँ लगभग अभी नहीं आ रहा है, बंद ही है. और जो भी प्रोडक्ट्स हमारे पास हैं वो कहीं ना कहीं इंडियन मैन्युफैक्चर्ड ब्रांड्स के साथ हम लोग मार्केट में ऑपरेट कर रहे हैं. तो एक सेगमेंट है ना, वी आइडेंटिफाई द टाइमिंग्स, वी आइडेंटिफाई द डिस्काउंट्स. And most of the customer used to wait. बहुत सारे कस्टमर ऐसे हैं जो इस सीजन का बेसब्री से इंतजार करते हैं कि उनके सामने ऑफर का भरमार आए और then they start which offer should they purchase, which should not. तो अब सारी कंपनी एडवर्टीजमेंट निकालेंगी, सारी कंपनी स्कीम्स देंगी,
नाउ इट इज अप टू अस कि कौन सा हमको हमारे लिए बेनिफिटेड दिखता है, फ्रूटफुल दिखता है, जिससे हम बेनिफिट ले सकते हैं. द सेम थिंग हैपेंस विद द रिटेल. हर डिपार्टमेंटल स्टोर अपना अपना बंपर कूपन, अपना अपना स्कीम्स, अपना अपना बेनिफिट्स कस्टमर के सामने प्रोजेक्ट करेंगे. यस और नो? सर कभी कभी ऐसा भी होता है कि जैसे ठंडा एकदम से जब खत्म होने वाला रहता है तो उसपे ठंडा का जो विंटर क्लॉथ्स वगैरह जो होता है उसपे ऑफर वगैरह बहुत सारा रहता है. That is seasonal off. Yes, आएगा sir. वो भी हम लोग देखेंगे. ठीक है, डिपार्टमेंटल स्टोर इज क्लियर नाउ? सर स्टोर को खाली करने के लिए सर. हाँ हाँ, क्योंकि देखिए उसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि वो गुड्स को प्रोक्यूर करने के लिए उनको एक साल तक का वेट करना पड़ेगा और एक साल तक लॉजिस्टिक्स कॉस्ट उनका जर रहेगा. ठीक है, दूसरा चीज अगर प्रोडक्ट क्वालिटी खराब हो जाता है, बहुत बार ऐसा भी होता है, जैसे एक शर्ट ही है, आप न्यू ब्रांडेड न्यू शर्ट आप खरीद लें और उसको पैक करके अपने अलमारी में एक साल आप रख लें, एक साल के बाद आप देखेंगे तो बहुत जगह पे जहां जहां फोल्डिंग हुआ है ना वहां वहां कलर फेंट कर जाता है या स्क्रैच आ जाता है. ठीक है, तो वो तो हमारा लॉस हो गया. तो बेहतर क्या है, नो प्रॉफिट नो लॉस की स्कीम पे भी अगर हम जाते हैं तो चले जाएं. बिग बाजार इसी कॉन्सेप्ट पे रिटेलिंग को प्रमोट करती है कि ऑफ सीजन में, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं अभी विंटर का डिमांड आने वाला है तो इनिशियली प्रोडक्ट हाई होगा फरवरी मार्च के महीने में. बिल्कुल सही आकाश ने कहा कि ये लोग क्या करते हैं कि रिड्यूस कर देते हैं उसके प्राइसेस. क्यों? क्योंकि फरवरी से अक्टूबर तक का प्रोक्योरमेंट कॉस्ट, और अगर 1000 प्रोडक्ट हमने स्टोर किया उसमें से 100 प्रोडक्ट हमारा डैमेज निकल गया तो इफेक्टिव कितना बचा? 900. अब सारा खर्चा तो उस 900 पे ही जाएगा, तो क्यों ना उस 1000 को प्रोक्योर करने से अच्छा है कि कस्टमर को एज ए डिस्काउंट सेल भी कर दिए, हमारा स्टॉक भी क्लियर हो गया, अगले साल हम फ्रेश प्रोडक्ट जो नया डिजाइन होगा फ्रेश अराइवल लेके मार्केट में आएंगे. बहुत बार ऐसा भी होता है पुराना प्रोडक्ट कस्टमर देख के परचेज ही नहीं करते कि ना ना ये तो लास्ट ईयर का है ये नहीं चलेगा. बहुत सारे ऐसे सीजनल प्रोडक्ट्स हैं. छोटा छोटा आप एग्जांपल देखिए, राखी हो, गिफ्ट्स आइटम हो, आज हम लोग बहुत ही कॉन्शियस अवेयर कस्टमर हैं. बिना मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी देखे हुए किसी दूसरों को भी गिफ्ट अगर हम देते हैं तो हम वैसा प्रोडक्ट परचेज नहीं करते हैं जो हमको पता है कि इसकी क्वालिटी या तो खराब हो चुकी है या बहुत जल्द खराब होने वाली है. राइट, आगे बढ़े. यस सर. नेक्स्ट इज द कन्वीनियंस स्टोर. एज इट इज क्लियर बाय इट्स नेम, जहां पे हमको सुविधा मिले. इट इज लोकेटेड इन द एरिया दैट आर इजिली एक्सेसिबल टू द कस्टमर्स. जहां पे कंज्यूमर्स हो वहां पे रहते हो, डिसाइडिंग एरिया हो, वहां पे हम अपना एक आउटलेट डेवलप करने का कोशिश करते हैं मिनिमम फैसिलिटीज के साथ, जहां पे कि छोटा छोटा हम स्टोर टाइप का रख सकते हैं, कम असॉर्टमेंट ऑफ गुड्स, बहुत बड़ा वहां पे गोदाम नहीं बनाएंगे, छोटे छोटे क्वांटिटी में प्रोडक्ट्स वहां पे हम रख के हाउस इन स्मॉल फैसिलिटीज लाइक फीचर्स हम अपने कस्टमर्स को स्टार्ट कर देते हैं. एंड द मेजर सेलर इन द कन्वीनियंस स्टोर इज कन्वीनियंस गुड्स एंड नॉन अल्कोहलिक बिवरेज. क्योंकि अल्कोहलिक बिवरेजेस के लिए यू नीड टू बी लाइसेंस प्रोडक्ट. द स्ट्रेटजी ऑफ कन्वीनियंस स्टोर इंप्लॉय इन फास्ट शॉपिंग, कंज्यूमर गेट इन टू इन कन्वीनियंस स्टोर, पिक आउट एंड वॉट दे वॉन्ट एंड चेक आउट रिलेटिवली इन वेरी शॉर्ट टाइम. कम समय में हम अपने घर के आसपास जो छोटा मोटा रिटेल आउटलेट है वहां पे गए, सामान अपना उठाए, बास्केट में डाले और कम समय में परचेज करके अपने पास पहुंच गए. जब ज्यादा आइटम लेना होता है देन वी लुक फॉरवर्ड टू द बिगर स्टोर. द स्ट्रैटेजी ऑफ कन्वीनियंस स्टोर इंप्लॉयड फास्ट शॉपिंग, कंज्यूमर को आसानी से मिल सके, तेजी से शॉपिंग बढ़े, फ्रीक्वेंसी ज्यादा हो कस्टमर विजिट की और कम समय में हम वहां से बाहर निकल सके. ड्यू टू हाई सेल कन्वीनियंस स्टोर रिसीव प्रोडक्ट्स ऑलमोस्ट डेली. आप देखते हैं बहुत सारे इस तरह का जो स्टोर होता है वहां पे हर दिन प्रोडक्ट आता है, हर दिन प्रोडक्ट खाली होता है. ड्यू टू द हाई सेल यहाँ पे हमेशा प्रोडक्ट मार्केट में ट्रांजेक्शंस करते रहता है. इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होगा कि पुराना प्रोडक्ट यहाँ पे मिलेगा नहीं, एक्सपायरी प्रोडक्ट यहाँ पे मिलेगा नहीं.
क्योंकि उतना ही प्रोडक्ट ये मंगाते हैं हर दिन जितना कि इनका डेली का कंजम्पशन कैपेसिटी है। नेक्स्ट इज द फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर। इट मींस इमेज ऑफ ए हाई वॉल्यूम लो कॉस्ट एंड फास्ट टर्नओवर आउटलेट सेलिंग अ ब्रॉड मर्चेंडाइज असॉर्टमेंट फॉर लेस देन। इसके पहले जो कन्वीनियंस स्टोर बताए हैं सर, yes. तो उसमें तो वही वही सब ना आएगा सर? गाँव में जो छोटा मोटा दुकान उकान रहता है वो सब आ जाएगा जहाँ पे डेली वो सामान मंगाते हैं और हर दिन हमें सामान देते हैं, वो उतना ही स्टॉक रखते हैं जितना कि उनके पास डेली का सेलिंग है ताकि फ्रेश प्रोडक्ट आए, क्योंकि ना तो उनके पास एरिया बहुत बड़ा है ना ही उनके पास इन्वेस्टमेंट बहुत बड़ा है, क्योंकि जैसे घर वर में अचानक से सर कोई सामान वगैरह घट गया तो फिर वो तुरंत जाके हम ले लें। बिल्कुल बिल्कुल, आसपास के दुकान से ही जाते हैं ना पहले। बट सपोज करिए कि हमारे घर में कोई गेस्ट आ गए, ठीक है, अचानक हम लोगों को पता था कि सब कुछ है घर में, लेकिन अचानक जब हम देखने गए तो चाय पत्ती खत्म हो गई। तब उस चाय पत्ती जो खत्म हो गई तो उस अभी गेस्ट आए हुए हैं घर में, तो चाय पत्ती हम पिछले दरवाजे से जाके लाएंगे तो कहाँ से जाके लाएंगे? अपने एरिया के बड़े मार्ट से? नहीं नहीं, छोटा नजदीक जो आउटलेट होगा, ताकि जब तक एक आदमी गेस्ट के साथ बातचीत कर रहे हैं, अब ऐसा भी नहीं है कि कोई गेस्ट आते हैं और घर में इंटर किए नहीं कि हम उनको सबसे पहले चाय पकड़ा देते हैं, ऐसा भी नहीं होता है। आजकल तो थोड़ा सा फैशन चेंज हो गया है, सबसे पहले कोल्ड ड्रिंक और शरबत पहले देते हैं सर। सबसे पहले तो आजकल मजबूरी बन गई है उनको सैनिटाइज करने की। Then after, then after we request them to please be seated for the 10 minutes, relax होइए आप, उसके बाद तक तो 15-20 मिनट आधे घंटे का समय तो यूं ही निकल जाता है। That means a clear cut ये जो indication है, जैसे सर मानिए चिकन बन रहा है घर पे और गोलकी खत्म हो गया। Very good, very good. बहुत अच्छा, ठीक है ना? तो ये क्या है, गोलकी लाने हम कहाँ जाएंगे? आप कहाँ रहते हैं? हम तो सर गांव में रहते हैं सर। कहाँ पे? सर घर पे। भैया घर पे, घर पे तो सब लोग रहते हैं। गांव का नाम बताओ। बताओ सर, इधर सोनपुर साइड। सोनपुर साइड, वेरी गुड। तो डेफिनेटली आप वहां से पटना नहीं आएंगे शॉपिंग करने? पटना आप कब आएंगे? बगल में किराना दुकान वगैरह है, वहीं से ले लेते हैं। बगल के दुकान में जाके 2% का गोलकी ले। आपके घर में अगर कोई ग्रैंड फंक्शन होगा, कोई बड़ी शॉपिंग करनी होगी, देन यू लुक फॉर द कि जहां से आपको होलसेल रेट पे मिल सकता है, तब आप कोशिश करेंगे बाहर जाए छोटे मोटे रिक्वायरमेंट्स के लिए। हाँ, ज्यादा लार्ज ये लेना पड़ता है तो फिर हम लोग हाजीपुर जाते हैं। गुड। देयर इज आल्सो ग्रेटर एम्फेसिस ऑन सच आइटम्स एज ऑटो एक्सेसरीज, गार्डनिंग इक्विपमेंट्स एंड हाउस वायर्स। Customer services are not provided with the stores, but at centralized area. अब यहाँ पे क्या है? Full line discount store में आपको हर एक level पे services provide नहीं हो जाएगी, लेकिन एक centralized zone बना होगा जहाँ पे आपको पूरा का पूरा services मिलेगा। Product are sold via self service. खुद से आप product को उठाएंगे, खुद से आप product के बारे में जानकारी लेंगे। Less fashion sensitive merchandise are carried. एक इंपॉर्टेंट बात हमेशा ध्यान में रखिए कि अगर हर रेंज में, अगर हर प्रोडक्ट पे अगर डिस्काउंट है तो डेफिनेटली ये वो प्रोडक्ट है जो आउट ऑफ फैशन है, ये वो प्रोडक्ट है जो किसी ना किसी रीजन से मार्केट में सेल नहीं हो पा रहा है, इसीलिए इसको ज्यादा। जैसे मॉल में बहुत सारा रहता है, इस तरह का ऑफर रहता है मॉल में सर, जो प्रोडक्ट नहीं बिक रहा है उसका डिजाइन बहुत सारा हमारे पास पड़ा हुआ है, तो उस पे हम पूरा ऑफर डिस्काउंट कर दे दिए सर। तो फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर्स में किस टाइप के स्टोर्स आ जाएंगे सर? जैसे एग्जांपल में एक दो बता दीजिए। जहाँ पे आपको हमेशा हर समय आपको डिस्काउंट मिलता रहे सर, जैसे बिग बाजार वगैरह आ सकता है? बिग बाजार का पर्टिकुलर सेगमेंट आ सकता है। बिग बाजार का एक सेगमेंट ऐसा होता है जहाँ पे सालों भर आपको डिस्काउंट मिलता है। दूसरा आप एग्जांपल देखना चाहें तो आप सर बिग बाजार में सर स्पेशल सर वेडनेसडे को मिलता है सर, वेडनेसडे डिस्काउंट। वही हम बोलने जा रहे थे कि पर्टिकुलर डे, पर्टिकुलर ओकेजन, और बीच बीच में ऐसा भी टाइम आता है कि जहां पे अपने घरों के स्क्रैप को आप लेके आते हैं और वो आपको कूपन देते हैं उसके बदले, आपके घर में पुराना कपड़ा हो, अखबार हो, खराब इलेक्ट्रॉनिक्स हो, कोई अप्लायंसेस हो,
वो आप जमा करते हैं, उसके बदला आपको कूपन मिलता है, और उस कूपन पे आपको जिस एरिया में इंडिकेट किया हुआ है आप वहीं से शॉपिंग कर सकते हैं। और वो एरिया कौन सा होता है, जहां पे उनकी सेलिंग नहीं हो पाती है ज्यादा, क्योंकि जो उनका फ्रंट लाइन सेलिंग यूनिट है वहां पे आपका कूपन वैलिड नहीं है, लेकिन जो प्रोडक्ट पे सेलिंग नहीं होती है उस पे आपको ये डिस्काउंट, ये फुल एंड बेनिफिट मिलता है। ठीक है, आगे बढ़े। यस सर, आगे बढ़िए। नेक्स्ट है स्पेशलिटी स्टोर। नाम से ही क्लियर है, स्पेशलिटी मतलब जिसके पास कुछ स्पेशल हो, वहां पे स्पेशल फीचर कैरी करता हो, स्पेशल रीजन हो, है ना, स्पेसिफिक फीचर आर देयर। स्पेशलिटी स्टोर्स, स्पेशलिटी स्टोर्स कैरी ए लिमिटेड नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स विद इन वन और फ्यू लाइन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। दे आर नेम्ड बिकॉज ऑफ स्पेशलाइज इन वन टाइप ऑफ प्रोडक्ट सच एज अपैरल, कंटेम्पररी मर्चेंडाइज। इट यूटिलाइजेस द मार्केट सेगमेंटेशन स्ट्रेटजी रादर देन द टिपिकल मास मार्केटिंग स्ट्रेटजी व्हेन ट्राइंग टू अट्रैक्ट कस्टमर्स। टेंड टू स्पेशलाइज इन अपैरल, शूज, टॉयज, बुक्स, ऑटो सप्लायर्स, ज्वेलरी, स्पोर्टिंग गुड्स। आप तनिष्क में जाते हैं, क्या मिलता है आपको वहां? ज्वेलरी। स्पेशलिस्ट हो गया। इफ यू गो विद द बाटा शोरूम, क्या मिलता है वहां? शूज, शूज, स्लीपर, बेल्ट, बैग, सैंडल, स्लीपर, खादिम्स, रिलेटेड विद, ऑफकोर्स खादिम्स में भी। दिस इज व्हाट, कहीं ना कहीं स्पेसिफिक फीचर के कारण वो फिक्स्ड है। यू गो टू गिनी एंड जॉनी, नाम सुना yes, आपने? क्या मिलता है, क्या मिलता है? नाम सुने सर, क्लॉथ, लेकिन बच्चों के सेगमेंट का। यस सर, ठीक है, ये स्पेशलिटी है ना सर, जैसे फर्स्ट क्राई। फर्स्ट क्राई, बिल्कुल। इन रिसेंट ईयर स्पेशलिटी स्टोर्स हैव बीन द इमर्जेंस ऑफ कैटेगरीज किलर। कैटेगरीज किलर दैट मींस समटाइम्स कॉल्ड पावर रिटेलर और कैटेगरी स्पेशलिटी। इन जनरली डिस्काउंट्स स्पेशलिटी स्टोर्स आर ऑफर इन अ डीप असॉर्टमेंट ऑफ मर्चेंडाइज इन ए पर्टिकुलर कैटेगरी। फर्स्ट क्राई का आपने नाम लिया, अगर आप फर्स्ट क्राई के प्रोडक्ट में आप देखेंगे तो सालों भर उसमें बम्पर डिस्काउंट्स होते हैं, क्योंकि फर्स्ट क्राई के प्रोडक्ट के प्राइस इतने हाई होते हैं ना कि दे प्रोवाइड ह्यूज डिस्काउंट थ्रू आउट द ईयर। नहीं, आप हिमालय के शोरूम में जाएंगे, आप जॉनसन के शोरूम में जाएंगे, तो ये सब क्या है, एक सेगमेंट को बिलोंग करता है। जो जिस तरह का अपैरल में डील कर रहा है, कोई एफएमसीजी में डील कर रहा है, कोई ड्यूरेबल्स में डील कर रहा है, अगर आप एलजी के शोरूम में जाएंगे तो आपको सिर्फ एलजी का ही सामान मिलेगा, अगर आप सैमसंग के शोरूम में जाएंगे तो सिर्फ सैमसंग का ही मिलेगा। उसमें भी एक्सक्लूसिव है कि सैमसंग का एक्सक्लूसिव स्मार्टफोन्स, तो वहां पर स्मार्टफोन के अलावा आपको दूसरा कुछ नहीं मिलेगा। आप वहां जाके सैमसंग का स्मार्ट टीवी मांगेंगे, नहीं मिलेगा, सिर्फ स्मार्टफोन मिलेगा वहां, नहीं। तो दिस इज व्हाट, डिफरेंट स्पेसिफिक रीजंस, स्पेसिफिक फीचर्स इन द प्रोडक्ट, एंड दैट्स व्हाई दे आर कैटेगराइजिंग देम एज अ स्पेशलिटी स्टोर। हम लोग 29 लोग हैं, दो लोग कौन एब्सेंट होते हो रहे हैं डेली? ऑफ प्राइस देखना पड़ेगा सर, कौन सा सर, चेक कीजिए सर। सर अटेंडेंस बना है कि नहीं सर? हम नहीं बना है अभी। बात, आप लेट आए तब तो छूट गया, तो 3 मिनट सर हमें नहीं बना, तो गजब हो गया। अब क्या किया जाए आज सर, अभी आप अटेंडेंस कर लेंगे, भेजे भेजे हैं नहीं सर, टाइम पे ज्वाइन किए हुए हैं, तो भेज देते सर। आप चेक कर रहे थे ना सर कि कॉन्फिडेंस लेवल कितना है स्टूडेंट का, बादल का चेक कर रहे थे। चैट बॉक्स में अवेलेबल है, वही तो बना। चैट बॉक्स में आपको अटेंडेंस लिंक दिया हुआ है, रिस्पॉन्स आना शुरू हो गया।
देखिए अटेंडेंस बना के लोग जाना भी शुरू कर दिए। फिर उनका अटेंडेंस कट भी जाएगा। नहीं सर, नेटवर्क इश्यू भी हो रहा है थोड़ा। सर एक बार और लिंक सेंड कीजिएगा। भेज दिए, भेज दिए, थैंक यू सर। सबमिट कर दिए सर, अभी तक इसमें शो नहीं कर रहा है। मैं करेगा सर, सिर्फ आप ही के क्लास में इस तरह का लिंक आता है सर, और अदर फैकल्टी लोग का चैट बॉक्स में लिखना पड़ता है। ये ज्यादा अच्छा है ना हमारे लिए भी, हम यहाँ से सीधा एक्सेल शीट निकाल लेते हैं। सर इसका एक प्रॉब्लम हो गया है, डॉक्टर राजीव सर के क्लास में हम लोग का छूट गया है 85-81% देवे के हैं, लेकिन सब दिन क्लास किए हैं, रिकॉर्डिंग ऑन करना ही भूल गया, उसी में अटेंडेंस बन गया सर। सर थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लाइड कीजिए तो सर। कोई बात नहीं सर, आज पीपीटी सेंड कर दीजिएगा ना। अरे सेंड नहीं करेंगे हम, क्लासरूम में अपडेट कर देंगे। हाँ वही अपडेट कर दीजिएगा सर, और सिलेबस कर दीजिएगा, सब कर देंगे। हां बना हुआ है, कहाँ है मेरा नाम? स्टार्ट कीजिए सर। मेरा नाम शो ही नहीं कर रहा है। अभी देखें, मेरा भी नहीं शो कर रहा है सर। नाम? हाँ सर, अभी देखे थे, हिना का था? नहीं था, हमने देखे, अभी हम देखे हैं इसमें, तभी हमारा बात देखो दिखा। बादल तुम्हारा प्रिंस ध्यान रखता है, नाम नाम पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। आप लोग अपना बस फील्ड सबमिट करिए, काम खत्म। देखना जरूरी हो जाता है सर। ध्यान देता है प्रिंस, सब पे ध्यान देता है। स्टार्ट कीजिए सर। अटेंडेंस रोक दो, रडार लगाया, रडार 24 ही आया अभी तक। चलो 5 मिनट, नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा होगा सर, अभी थोड़ा 5 मिनट और छोड़ दीजिए। सर जियो 4G 2G से बदतर चल रहा है, लोड इतना ज्यादा है अभी ना सबका। हम हॉटस्पॉट डाउन कर रहे हैं, बहुत लोड है सर। वो तो PUBG बैंड हो गया था, कुछ ठीक हुआ फिर आ रहा है। पंकज जी लगाए हुए थे स्टेटस, नहीं आएगा, नहीं आएगा अभी PUBG तुमको। सर फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर एक बार और बता दीजिएगा, उसमें आवाज बिल्कुल नहीं आ रही थी। ठीक है, फुल लाइन डिस्काउंट में क्या होता है कि प्रोडक्ट का जितना भी रेंज होता है ना, उन सारे प्रोडक्ट के रेंज में हम डिस्काउंट देते हैं कंटिन्यूअसली। उसमें सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि हर तरह का प्रोडक्ट वहां पे होता है, जिसमें कि हम बेनिफिट दे रहे हैं, अप्लायंसेस में भी दे रहे हैं, फर्नीचर में भी दे रहे हैं, कंज्यूमर ड्यूरेबल में भी दे रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक सामान है, गार्डनिंग इक्विपमेंट है, हर तरह के चीजों पे हम डिस्काउंट्स वहां पे दे रहे होते हैं। तो मतलब एक ऐसा आउटलेट जिसमें जितने तरह के प्रोडक्ट रखे गए हैं, हर तरह के आउटलेट पे कहीं ना कहीं डिस्काउंट अवेलेबल है। ठीक है, दिस इज फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर। ऑफ प्राइस रिटेलर्स सर, फुल लाइन डिस्काउंट सर, फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर मींस अगर एक स्टोर पे ग्रोसरी भी है, फैशन भी है, कॉस्मेटिक्स भी है, पीछे कीजिएगा सर, स्लाइड होना जरूरी है। हां सर, सबसे डिस्काउंट मिलना जरूरी है कि अगर हमको सिर्फ ग्रोसरी पे डिस्काउंट मिल रहा है तो वो भी फुल लाइन के अंदर आ जाएगा? कैसे फुल लाइन होगा, उस एक डिपार्टमेंट का सेगमेंट में ना हुआ? सब डिस्काउंट का वो रेंज तो अलग अलग हो सकता है ना, किसी में फुल ज्यादा, किसी में कम, परसेंटेज कम ज्यादा हो सकता है। जैसे बिग बाजार में कुछ ना कुछ ना कुछ डिस्काउंट आपको देना होता है। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आप कभी कस्टम के द्वारा सीज किए गए आउटलेट से सामान खरीदे हैं? क्या मतलब? यस सर, कस्टम ने जो प्रोडक्ट खरीदा होता है, अनइथिकल प्रैक्टिसेस कंडक्ट करके हमारे मार्केट में इंटर करना चाहते हैं, उस प्रोडक्ट को कस्टम के जो ऑफिसर्स होते हैं वो एयरपोर्ट या रेलवे स्टेशन पे ही सीज कर लेते हैं। ऐसे प्रोडक्ट का वो क्या करेंगे, तो खराब हो जाएगा, कितना यूज करेंगे, उनके पास तो अपार संख्या में आता है। तो इसके लिए उन लोगों ने क्या किया, डिस्काउंट करके सर सेल करते हैं, ज्यादा डिस्काउंट करके। आर्मी से जो रिटायर्ड बंदे होते हैं ना, उन लोगों को आउटलेट अलॉट करते हैं, लाइसेंस देते हैं कि कस्टम का जो प्रोडक्ट होता है सीज किया हुआ, उसको आप मार्केट में बेचिए। तो अलग अलग लोकेशंस पे, अलग अलग जगह पे इसका आउटलेट होता है। आपके नियरेस्ट एरिया में कहाँ है ये आपको पता करना है। वहां पे बड़े बड़े ब्रांडेड कंपनी के प्रोडक्ट
50% 60% कई बार 80% तक के डिस्काउंट पे आपको मिल जाता है, और उस आउटलेट में जितना प्रोडक्ट होगा सब पे डिस्काउंट आपको मिलना ही है, बिकॉज फुल लेन लाइन डिस्काउंट, क्योंकि हर प्रोडक्ट पे वहां पे डिस्काउंट दिया गया है, क्योंकि ये वो प्रोडक्ट है जो खरीदा हुआ नहीं है, ठीक है, ये वो प्रोडक्ट है जो अनइथिकल प्रैक्टिस के थ्रू हमारे मार्केट में इंटर कर रहा था, जिसको कि सिक्योरिटीज ने, कस्टम एक्साइज के अधिकारियों ने सीज किया हुआ है। और एक बार जो जिसका प्रोडक्ट अगर बल्क में किसी का सपोज ट्रक पकड़ा गया, गलत तरीके से आ रहा था, अब ट्रक पकड़ा गया तो ट्रक का सामान लेने वो थोड़ी आएगा, 6 महीना साल भर तक ट्रक वहीं जाम में पड़ा रहा तो प्रोडक्ट तो निकल के बिक गया, है ना, आवाज आ रही है? सर, हम डिस्काउंट के ही बारे में पूछ रहे हैं कि डिस्काउंट हमेशा ओल्ड प्रोडक्ट पे दिया जाता है और डेटेड प्रोडक्ट पे दिया जाता है, न्यू लॉन्चिंग प्रोडक्ट पे हम लोग डिस्काउंट नहीं दे सकते हैं कि कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए। सर ऐसा एक लाइव एग्जांपल है मेरे सामने कि एक प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था 30,000 का, ठीक है ना, लेकिन उसका एक्चुअल कॉस्ट सिर्फ हम ही लोग को पता था कि इसका एक्चुअल कॉस्ट है 28,000, तो वो 30,000 का एमओपी था, मार्केट ऑपरेटिंग प्राइस था उसको, तो उसमें बताया गया था हम लोगों की इसमें डिस्काउंट देकर इसको आपको सेल करना है 29,000 में, एक्चुअल प्राइस को 28,000 था, जबकि कंपनी 30 दिन के बाद उसको एक्चुअल प्राइस पे लेते आ गए 28,000। तो सर ये तो कस्टमर को अट्रैक्ट करने हुआ बीच का एक मंथ का, ठीक है, दिस इज कॉल्ड इंट्रोडक्टरी प्रोडक्ट ऑफर रादर फुल लाइन डिस्काउंट, बात समझ में आई? इसको बोलते हैं इंट्रोडक्टरी। आप जब प्रोडक्ट लाइफ साइकिल देखते हैं, जब कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च होती है तो इनिशियली मार्केट को पेनिट्रेट करने के लिए वहां पे प्रोडक्ट का प्राइस हमेशा कम रखते हैं, ताकि हम उस मार्केट को पेनिट्रेट कर पाए, उस प्रोडक्ट मार्केट में हमको इंट्रोड्यूस होना है, अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, तो हम ज्यादा चार्ज नहीं करते हैं, हम वहां पे जो डिस्काउंट देते हैं उसको बोलते हैं इंट्रोडक्टरी प्रोडक्ट ऑफर, ठीक है विशाल? यस सर। तो हर चीज देखो, हर तरह का यहाँ पे स्कीम्स है, अब कहाँ पे कौन सा अप्लाई करना है ये हमें पता होना चाहिए। जैसे आपके दिमाग में आया कि हम नया प्रोडक्ट पे नॉर्मली इस तरह के आउटलेट में नहीं देते हैं, लेकिन अगर दूसरे आउटलेट में अगर हम दे रहे हैं, कंपनी की पॉलिसी बन गई है, तो ये मार्केट में इंट्रोड्यूस होना है, तो हम तो इंट्रोडक्शन में तो प्राइस को देखना ही पड़ेगा कम। एट द सेम टाइम आप दूसरी तरफ आप ये देखिए कि इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस हाई इनोवेशन बेस्ड अगर कोई नई प्रोडक्ट मार्केट में आती है तो क्या वो डिस्काउंट करती है? नहीं। क्यों? क्योंकि उसका पर्पस क्या होता है? मार्केट स्कीमिंग। वो ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट अपने पास लेना चाहते हैं, इन दैट कंडीशन वो किसी तरह का डिस्काउंट नहीं देते हैं। प्राइस एकदम अभी नई टेक कोई, अभी जैसे जो नई आईफोन मार्केट में लॉन्च होगी हमेशा महंगी होगी, उससे एक जनरेशन पीछे का जो आईफोन होगा वो कंपैरेटिवली उसमें बहुत का डिफरेंस आ जाएगा, बिकॉज ये पुरानी टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, इस पे डिस्काउंट देंगे तभी बिकेगा, और नई टेक्नोलॉजी, बहुत सारे कस्टमर अभी वेट कर रहे हैं कि नया, पता नहीं जी नया जनरेशन में क्या आने वाला है। तो ये एक एडवांटेज है कि टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स जितने भी होते हैं इनिशियली दे चार्ज हाई एंड ग्रेजुअली देयर प्राइसेस डिक्रीजेस, ठीक है? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अगर कोई दिक्कत है किसी भी में पॉइंट में नहीं, तो आप सर, कोई दिक्कत नहीं। सर एक बार और बता दीजिए सर, एक बार और, किसको? फुल लाइन डिस्काउंट को ही? यस सर, ठीक है। फुल लाइन डिस्काउंट का क्लियर कट मीनिंग ये समझ लीजिए कि हमारे आउटलेट के अंदर जितने तरह के प्रोडक्ट अवेलेबल होंगे, हर प्रोडक्ट पे कुछ ना कुछ डिस्काउंट, हर प्रोडक्ट पे कुछ ना कुछ कस्टमर को बेनिफिट हमको देना है, ठीक है? अब ये डिपेंड कर सकता है किसी प्रोडक्ट पे 10%, किसी प्रोडक्ट पे 20%, किसी प्रोडक्ट पे 40%, किसी प्रोडक्ट पे 2% भी हो सकता है। डिस्काउंट देना है, परसेंटेज कॉमन रहे इसकी कोई गारंटी नहीं है, परसेंटेज में वेरिएट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट। चूंकि
यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट फैशन सेंसिटिव नहीं होते हैं, दैट मीन्स वैसे प्रोडक्ट होते हैं जो नॉर्मली फैशन के ट्रेड में नहीं है, या हम कह सकते हैं फैशन से बाहर है, आउटडेटेड प्रोडक्ट जिनको हम मानते हैं। तो वैसे प्रोडक्ट पे अगर हम डिस्काउंट नहीं देंगे वो बिकेंगे नहीं, है ना, वो पुराने हो चुके हैं, वो फैशन से बाहर हो चुके हैं, ट्रेंड में नहीं है, अब लोग उसको क्यों खरीदेंगे जब ट्रेंड में नहीं है। पैसा से ही खरीदना है तो हम फैशनेबल प्रोडक्ट क्यों नहीं खरीदेंगे। आपको सपोज आने वाले विंटर के लिए एक नया जैकेट लेना है, तो आप कौन सा जैकेट लेंगे, वो जैकेट जो उस आउटलेट में पिछले 10 साल से पड़ा हुआ है, या वो जैकेट जो उस आउटलेट में इस बार फ्रेश अराइवल है एंड दोनों का प्राइस सेम है। आंसर पूजा, आर यू देयर, चली गई क्वेश्चन पूछ के, पूजा यस सर, बताओ आंसर में कौन सा जैकेट लोगी सर। इतना टाइम पार्किंग का क्वेश्चन दोबारा बोल दे। अब देखो ये हमको ब्रांड समझाने लगी, क्वेश्चन पूजा नहीं सुनी, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल नहीं आ रहा सर, इधर नेटवर्क नहीं आ रहा इसलिए नहीं सुन पाई होगी। सुनो फिर से हम रिपीट कर रहे हैं सर, नहीं आ जाएगा जी, हमें एक एग्जांपल दे रहे हैं, इसको ध्यान से सुनना, इसको सीरियस मत लेना, एग्जांपल ले रहेगा ठीक है। 1 नवंबर से क्लासेस नॉर्मली शेड्यूल होने की, उसके तक ठंड भी आ जाएगी, तुम लोगों को जैकेट की जरूरत पड़ेगी। जैसा ही तुम लोग पटना आओगे, तुम लोग बिग बाजार गए, सिचुएशन क्रिएट हो गया, बिग बाजार तुम लोग गए, बिग बाजार में जैकेट का स्टॉल लगा हुआ है, एक जैकेट जो देख दिख रहा है कि 10 साल से आउटलेट में है उसी फैशन का, उसका भी प्राइस 1599 रुपया, एक दूसरा फ्रेश अराइवल है उसका भी प्राइस 1599 रुपया, पूजा कौन सा जैकेट लेगी, ये मेरा स्ट्रेट क्वेश्चन पूजा से है। सर दोनों का प्राइस तो सेम ही है ना, 1599 रुपया दोनों का प्राइस सेम है, एक पिछले 10 साल से उस आउटलेट में है और एक अभी जस्ट आया है अक्टूबर में आया है। सर पिछले जो पहले 10 साल से है वही लेंगे, ओल्ड वाला लेगी सर, इसका आंसर है कि ओल्ड लेगी सर, वो अपना प्रेफरेंस बता रही है। हाँ। वो कॉन्सेप्ट नहीं समझ रही है, लेकिन सर हम लेंगे फ्रेश अराइवल, फ्रेश लोगी यस सर। अब ये प्रूव हो गया इस क्वेश्चन से कि पूजा के पास नेटवर्क इशू है, ठीक है ना। प्रॉब्लम क्या है पूजा, फुल लाइन डिस्काउंट में जितने भी प्रोडक्ट होंगे ना सब में डिस्काउंट होता है, जो 10 साल से प्रोडक्ट उस आउटलेट में पड़ा हुआ है वो तो डंप्ड है, वो तो पुराना है, आउटडेटेड है, फैशन के ट्रेंड में नहीं है, तो हम उतना ही पैसा ट्रेंडिंग लेंगे, हम पुराना प्रोडक्ट क्यों लेंगे, जबकि उतना ही पैसा खर्च करने से हमको नया प्रोडक्ट फैशनेबल प्रोडक्ट हमको मिल सकता है जो लेटेस्ट। सर हाँ पूजा सर, क्योंकि हम पुराना इसलिए लेंगे प्रोडक्ट क्योंकि सर वो बहुत दिन से मार्केट में है और उस पे हमको बिलीव है, वो मतलब उसके बारे में हम जानते हैं, और जो न्यू आया है उससे हम अवेयर नहीं है, इसलिए हम पहले उसी को प्रीफर करेंगे जो 10 साल से है और उस पे बिलीव है, उस प्रोडक्ट के बारे में या उस चीज के बारे में हम जानते हैं। पूजा यहाँ कंपनी का कोई रिलेशन नहीं है प्रोडक्ट में, लाइफस्टाइल मैटर, उसके उसके गोदाम में दोनों एक ही शॉप में वहाँ पे दो जैकेट है, एक है जो का बात कर रहे हैं 10 साल से वहाँ पे रखा हुआ है और एक है जो अभी फ्रेश न्यू मार्केट में है। दिव्यांका सुबह 1 मिनट उसको क्लियर कर लेते बाबू। पूजा देखो यहाँ मैटर ये नहीं है कि किस कंपनी का है किस ब्रांड का, एक है कि 10 साल से सपोज चलो हम बात करते हैं तुम्हें तुम्हारी किसी फ्रेंड की शादी है ठीक है, तो तुम कौन सा कपड़ा पहनोगी, जो तुम 10 साल पहले खरीदी थी या जो पिछले साल या पिछले महीने तुमने एक नए डिजाइन का ड्रेस खरीदा था, तुम कौन सा कपड़ा पहनोगे, जो पिछले महीने नए ड्रेस खरीदे थे। वाह यहाँ तो तुम बिल्कुल परफेक्ट आंसर कर गई, तो तुमको रिटेल वाला कॉन्सेप्ट क्यों नहीं समझ में आया, शादी में जानना था इसलिए। अब देखो समझाने दो, क्या बात है, वी आर ऑन रिकॉर्डिंग, पूजा ध्यान से सुनो। दिक्कत यह है ना कि हम लोग बात कर रहे हैं कि फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर,
इसका मतलब होता है कि वैसे प्रोडक्ट पे हम डिस्काउंट देते हैं जो सेल नहीं हो पा रहा है, ठीक है, उसको सेल करने के लिए। क्योंकि बिग बाजार में अगर 10 साल से जैकेट पड़ा रहेगा तो हमें ये भी सोचना चाहिए कि 10 साल में या तो उसका कलर जा सकता है, वो जैसे फोल्ड था उस पर दाग आ सकता है, उसकी क्वालिटी खराब हो सकती है, बहुत सारा इशू हो सकता है। और कोई भी कस्टमर आजकल इतना अवेयर है बाबू कि अगर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट, उसका एक्सपायरिंग डेट। क्यों? क्योंकि ताकि हम नया प्रोडक्ट लें, इनोवेटिव प्रोडक्ट लें। पुराना प्रोडक्ट हम नहीं लेंगे अगर हमको कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो। हम पुराना प्रोडक्ट क्यों लेंगे अगर हमको वहां पर डिस्काउंट मिल रहा है, हमको बेनिफिट मिल रहा है। फुल लाइन में इस तरह का डिस्काउंट और बेनिफिट कंटिन्यूअसली दिया जाता है, यही रीजन है कि वहां पे वो चलता रहता है। दूसरा चीज, अगर वहां पे जैसे ही वो नए प्रोडक्ट की तरफ चले आते हैं तो नया प्रोडक्ट अगर इंट्रोडक्टरी रेंज का होगा, मार्केट पेनिट्रेट कर रहा होगा, डिस्काउंट दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है। अगर मार्केट में उसका डिमांड ज्यादा होगा, सप्लाई कम होगा, कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा, है ना। कभी कभी तो हम ब्लैक से भी खरीदते हैं, बहुत सारा ऐसा प्रोडक्ट होता है जिसका प्राइस कुछ होता है और हमको उससे ज्यादा प्राइस दे के लेना पड़ता है, क्योंकि रिलेटेड विथ ट्रेंड, रिलेटेड विथ फैशन। तो अब यहाँ पे हम लोग चूंकि फुल एंड डिस्काउंट स्टोर की बात कर रहे हैं तो इसमें वैसे प्रोडक्ट होते हैं जो लंबे समय से आउटलेट में डंप पड़े हुए हैं, सेल नहीं हो पा रहे हैं, उनको आउटलेट से निकालने के लिए, सेल करने के लिए डिस्काउंट देते हैं ताकि उस डिस्काउंट के चक्कर में कस्टमर इसको खरीद ले। आकाश सर, जियो का सिम जब उस टाइम आया था तो ब्लैक में भी लोग ले रहा था ज्यादा पैसा देके। जियो तो फ्री में बांट रही थी लेकिन लोग पैसा देके खरीद रहे थे। एग्जैक्टली पैसा देके लोग खरीद रहे थे, खरीद रहे थे। पैसा देके इसलिए खरीद रहे थे ना, क्यों? क्योंकि सिम बहुत कम आती थी और डिमांड बहुत ज्यादा था उसका, इसलिए तो तब ब्लैक में बेचते थे। यही चीज मैंने अभी कहा, अगर ऐसा प्रोडक्ट होगा जिसका पूरा स्कीमिंग कर लिया। और सर जियो का सिम का अगर बात करें तो उसमें बहुत सारा ऐसा बात है कि अगर बात करेंगे ना सर तो दो क्लास लग जाएगा, बहुत सारा इंटरनल ऐसा बात है। तो छोड़ दीजिए, हाँ ही ना बोलो सर। फुल लाइन डिस्काउंट देता कब है? बहुत सारा ऐसा, इसी का तो तुमको एग्जांपल दिए ना कि जहाँ पे कि हम कस्टम सीज प्रोडक्ट में जाते हैं तो इसमें क्या होता है कि जितना भी प्रोडक्ट होगा सब पर डिस्काउंट मिलता है। कोई ऐसा प्रोडक्ट कस्टम सीज शॉप से आउटलेट से अगर लोगी तो ऐसा एक भी प्रोडक्ट नहीं मिलेगा जो एमआरपी पे सेल होता है, सब पर डिस्काउंट रहता है, है ना। बहुत सारे ऐसे जो जहां पे देखते हैं हम लोग रिडक्शन सेल लगा होता है। रिडक्शन सेल आउटलेट में क्या होता है कि हर तरह के प्रोडक्ट पे हमारा डिस्काउंट है, कम ज्यादा परसेंटेज हो सकता है। कैंटीन, कैंटीन वगैरह में जो, कैंटीन तो दूसरा चीज हो गया, वहां पर डिस्काउंट नहीं होता है, वहां पर सब्सिडी होता है। ब्रांड फैक्ट्री जो है सर, ब्रांड फैक्ट्री उसपे सर 24/7 और हमेशा सर पूरे साल ऑफर रहता है, तो वो भी आएगा इसी में सर। ब्रांड फैक्ट्री बिल्कुल आ सकता है अगर सारे प्रोडक्ट पे अगर ऑफर है हमेशा सालों भर, आता ही है। बहुत सारा ऐसा प्रोडक्ट है, आप जोड़िए का शर्ट देखेंगे, जोड़िए में आप जब जाएंगे तो जोड़ियों के शर्ट पे थ्रू आउट द ईयर डिस्काउंट रहता है, परसेंटेज कम ज्यादा वो करते रहते हैं सिर्फ। तो ये सब क्या है, फुल लाइन डिस्काउंट, हर प्रोडक्ट पे ऑफर कर रहा है, पूरे पूरे साल डिस्काउंट देते हैं सर। बिल्कुल सर। सर ऐसा कुछ दिन पहले बाटा में भी था सर, वो भी पूरा साल सेल पे लगाया रहता था सर। लेकिन लेकिन कुछ पार्ट कुछ प्रोडक्ट को पूरे टाइम सेल पे लगाया रहता था जो ऑल डेटेड, वही हम भी बोले क्योंकि उसका प्रोडक्ट डिजाइनिंग बहुत पुराना था, तो एक साल पहले देखते तो उसका सारा साल वो डिस्काउंट पे ही चलता था उसका सारा प्रोडक्ट। बिल्कुल दो तीन साल पहले, उसके बाद तो सारा कुछ किया अपना प्रोडक्ट लाइन को। पुराना एक डेढ़ साल पहले वो हुआ था, पुराना प्रोडक्ट को मार्केट में निकालने के लिए वो क्या करते हैं, यही स्ट्रेटजी यूज करेंगे ना। क्योंकि अब नया प्रोडक्ट और पुराना प्रोडक्ट के सामने जब आपको नया प्रोडक्ट मिलेगा तो हम पुराना प्रोडक्ट क्यों खरीदेंगे, और प्राइस ऑलमोस्ट कॉमन ही होगा, है ना। यस सर। तो ये बहुत सारा फैक्टर्स से मिला के ना लोग स्ट्रेटजीज बनाते हैं एंड टाइम टू टाइम दे रिवाइज इट। जब लगता है बाटा को कि नहीं रिडक्शन की जरूरत है, साल में एक बार दो महीने के लिए वो रिडक्शन सेल निकाल दिए, वहां पे फुल लाइन डिस्काउंट स्टोर बना दिया अपने आप को। जब लगता है कि नहीं अभी हम डिस्काउंट के लिए अलग, बहुत बार ऐसा भी देखते हैं किसी आउटलेट में जाते हैं तो
कि एक सेक्शन बना हुआ है जहां पर डिस्काउंट है और दूसरे सेक्शन में डिस्काउंट नहीं है. इट्स कैन बी डिपार्टमेंटल स्टोर लाइक एक डिपार्टमेंट में डिस्काउंट है दूसरे डिपार्टमेंट में डिस्काउंट नहीं है. जो फ्रेश अराइवल है उस पर कोई डिस्काउंट नहीं है, जो ओल्ड स्टॉक है उस पर आपको डिस्काउंट मिल रहा है. राइट, टाइम हो गया सर. छोड़ो ना यार. जाने का मन नहीं कर रहा है, इंटरेस्टिंग लग रहा है. पीपीटी सिलेबस वगैरह और सर सही में तो जाने का मन नहीं कर रहा है सर. इंटरेस्टिंग क्लास है, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, बहुत इंटरेस्टिंग है. लेकिन क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट क्लास भी जाना है सर. वो भी स्पॉट है, ये वर्चुअल है, वर्चुअल में आपको इतना एंजॉय हो रहा है. अगर हम जब हम लोग फिजिकल फेस टू फेस और भी ऑफलाइन में सर आपका एक घंटा आप लीजिएगा, आप हम लोग को देख. थैंक यू नवंबर में सर क्लास होगा हम लोग को, तो मजा आ जाएगा. एक तारीख नवंबर फर्स्ट को खुल रही है सर कॉलेज. मैंने वो एग्जाम्पल दिया था, ठीक है ना. उसको पहले तो बोल दिए कि एग्जाम्पल दे रहे हैं, नॉट रियली. सर वैक्सीन का बात चल रहा है, दिवाली से पहले आ जाएगा तो उम्मीद है कि सबको मिल जाएगा. हाँ सर, दिन आ गया है. इस पर मुझे एक क्लास लेना पड़ जाएगा. यस सर, लीजिए सर, आगे दीजिए सर. प्रिंस का कोई रिलेटिव है वही बनाया वैक्सीन. अभी रिकॉर्डिंग ऑफ कर दीजिए सर, हम लोग कुछ देर